हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये लेसन शुरू करते हैं। द एशेज दैट मेड ट्री ब्लूम, राख जिसने पेड़ को खिला दिया। इस लेसन को पढ़ने से पहले देखिए, दिस इज ए स्टोरी अबाउट एन ऑनेस्ट एंड हार्डवर्किंग ओल्ड कपल एंड देयर पेट डॉग। ये कहानी एक ईमानदार और मेहनती बूढ़े दंपत्ति एवं उसके पालतू कुत्ते के बारे में है। द नेबर्स आर ट्रबलसम, पड़ोसी कष्टदायी हैं। एंड द डॉग डाइज ए सैड डेथ, और कुत्ता एक दुखद मौत मर जाता है। द स्पिरिट ऑफ द डॉग गिव्स सोलेस एंड सपोर्ट टू हिज मास्टर इन अनएक्सपेक्टेड वेज। कुत्ते की आत्मा अपने मालिक को आकस्मिक ढंग से सांत्वना और सहारा देती है। आइए वर्ड मीनिंग्स देखते हैं। डायमस जमींदार, डेम एक प्रकार की महिला या औरत के लिए प्रयुक्त हुआ है। क्रेप रेशमी वस्त्र, स्नग आरामदायक, टिडबिट्स भोजन करने वाले, चॉपस्टिक्स भोजन के लिए सीख, ट्रीटेड देखभाल की, डम गूंगा यानी मूक, हु खुरपी, स्पेड फावड़ा, ओ टेंटू सामा सूर्य, हेरोन बगुला, सोड घासयुक्त भूमि, विनिंग चीखते हुए शिकायत करना, टू एंड फ्रो इधर उधर, लाइवली जोशपूर्वक, बरीड दफन, स्ट्रक प्रहार करना, लो विस्मय का भाव, पाइल ढेर, ग्लीम चमका, यार्ड गज, सोल्स लोग, प्लेंटीफुली प्रचुर मात्रा में, पेटेड लाड़ प्यार करना, स्मूदर दम घोंट दिया, वेक्ड दुष्ट, सेंसिटिव संवेदनशील, स्कॉल्डेड डांटा, कॉक्सिज्ड राजी किया या मनाया, सेट बिफोर समक्ष रखा, डेंटीज खाने के टुकड़े, ट्रेजर खजाना, ट्रबलसम कष्ट, सोलेस सांत्वना, सपोर्ट सहारा, अनएक्सपेक्टेड अप्रत्याशित। आइए लेसन शुरू करें। इन दी गुड ओल्ड डेज ऑफ द डायमोस there lived an old couple whose only pet was a little dog। 19वीं सदी में जापान में अमीर ज़मींदारों के अच्छे पुराने समय में एक बूढ़े दंपत्ति यानी पति पत्नी रहते थे, जिनके पास एक छोटा सा पालतू कुत्ता था। Having no children, they loved it as though it were a baby। उनके कोई संतान न होने के कारण वे उसे इस प्रकार प्रेम करते थे मानो कि वह उनका अपना बच्चा हो। द ओल्ड डे मेड इट ए कुशन ऑफ ब्लू क्रैप एंड इट मील टाइम मूको, फॉर दैट वॉज इट्स नेम, वुड सिट ऑन इट एज स्नग एज एनी कैट। उस बूढ़ी महिला ने उसके लिए नीले रंग के रेशमी कपड़े का एक गद्दा बनाया और खाने के समय मूको, जो कि कुत्ते का नाम था, इस गद्दे पर बिल्ली की तरह से आराम से बैठ जाया करता था। द काइंड पीपल फेड द पेट विद टिडबिट्स ऑफ फिश फ्रॉम देयर ओन चॉपस्टिक्स एंड ऑल द बॉइल्ड राइस इट वांटेड। वे दयावान लोग अपने पालतू कुत्ते को मछली से बने हुए अच्छे भोजन के टुकड़ों को अपने स्वयं की खाने वाली स्टिक से खिलाया करते थे, और वह जितना भी उबले हुए चावल चाहता था वो उसे देते थे। दस ट्रीटेड, इस प्रकार का वो व्यवहार करते थे। द डम क्रिएचर लव्ड इट्स प्रोटेक्टर्स लाइक ए बीइंग विद ए सोल। इस प्रकार के व्यवहार किए जाने के कारण वह गूंगा प्राणी यानी मूक प्राणी, यानी कि उसका जो नाम था मूको कुत्ता, भी अपने रक्षकों के मनुष्य के बच्चे की तरह प्यार किया करता था। द ओल्ड मैन बीइंग ए राइस फार्मर went daily with hoe or spade into the fields, working hard from morning until oat and to sama, as the sun is called, had gone down behind the hills। वो बूढ़ा व्यक्ति चावल उगाने वाला किसान होने के नाते अपनी खुरपी या फावड़े को लेकर हर रोज़ सुबह से शाम तक, जब तक कि सूर्य पहाड़ों के पीछे चला नहीं जाता था, कठिन परिश्रम करने खेतों में जाया करता था। एवरी डे द डॉग फॉलोड हिम टू वर्क, नेवर वंस हार्मिंग द वाइट हेरोन
that walked in the footsteps of the old man to pick up the worms. प्रतिदिन उसका वो पालतू कुत्ता खेतों तक उसके पीछे पीछे जाता था, लेकिन उसने कभी भी सफ़ेद बगुले को नुकसान नहीं पहुंचाया था जो उस बूढ़े आदमी के पैरों के पीछे कीड़े उठाने के लिए चलता था। For the old fellow was patient and kind to everything that had life and often turned up a sword on purpose to give food to the birds. क्योंकि वो बूढ़ा आदमी जीवित प्राणियों के प्रति बेहद दयालु तथा धैर्यवान था और प्राय पक्षियों को भोजन खिलाने के उद्देश्य से घास युक्त जमीन को खोदा करता था। One day the dog came running to him, putting his paws against his legs and motioning with his head to some spot behind. एक दिन कुत्ता दौड़ता हुआ उसके पास आया। उसने अपने पंजों को उसके पैरों पर रखा और फिर अपने सिर से किसी पीछे के स्थान की ओर इशारा किया। The old man at first thought his pet was only playing and did not mind it. पहले तो उस बूढ़े व्यक्ति ने सोचा कि उसका ये पालतू कुत्ता केवल खेल रहा है, इसलिए उसने इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। बट द डॉग केप्ट ऑन विनिंग एंड रनिंग टू एंड फ्रो फॉर सम मिनट्स। लेकिन कुत्ता कुछ समय तक चीखता रहा और इधर उधर दौड़ता रहा। Then the old man followed the dog a few yards to place where the animal began a lively scratching. तब उस वृद्ध ने कुछ गज तक उसका अनुसरण किया, पीछा किया और उस स्थान पर पहुंचा जहां उस पालतू कुत्ते ने अपने पंजों से जमीन को बड़े जोश के साथ कुरेदना प्रारंभ किया था। Thinking it was possibly a buried bone or bit of fish, the old man stuck his hoe in the earth when lo, a pile of gold gleamed before him. बूढ़े व्यक्ति ने यह सोचते हुए कि शायद यहाँ कोई हड्डी या मछली का टुकड़ा दबा हुआ है, उसने अपनी खुरपी से जमीन पर प्रहार किया। तभी आश्चर्य, सोने का ढेर उसके सामने चमकने लगा। Thus in an hour the old couple were made rich. इस प्रकार एक ही घंटे में वे दोनों पति पत्नी अमीर हो गए। The good souls bought a piece of land, made a feast of their friends and gave plentiful to their poor neighbors. उन अच्छी आत्माओं ने अर्थात उन दोनों ने कुछ ज़मीन खरीदी, अपने मित्रों को दावत दी और अपने पड़ोसियों को पर्याप्त धन दिया। As for the dog, they petted him till they nearly smothered him with kindness. जहाँ तक उस कुत्ते की बात है, उन्होंने उसे तब तक इतना लाड़ प्यार दिया जब तक कि उसका कुत्ता उनकी दयालुता के कारण दम लगभग घुटने न लगा, अर्थात उन्होंने उसे अत्यधिक दुलार किया। Now in the same village there lived a wicked old man and his wife, not a bit sensitive and kind, who had always kicked and scolded all dogs whenever any passed their house. उसी गांव में एक दुष्ट बूढ़ा व्यक्ति और उसकी पत्नी रहते थे। वे बिल्कुल भी दयालु या संवेदनशील नहीं थे। जो भी कुत्ते उनके घर के पास से गुजरते थे वे उन्हें लात मारते थे और झिड़कते थे। Hearing of their neighbors' good luck, they coaxed the dog into their garden and set before him bits of fish and other dainties, hoping he would find treasure for them. अपने पड़ोसियों के अच्छे भाग्य की बात सुनकर उन्होंने बगीचे में ले जाकर उस कुत्ते को मनाया या मनाने की कोशिश की और उन्होंने उसके सामने मछलियों के टुकड़े और अन्य स्वादिष्ट चीज़ें इसी आशा से रखी कि वह उनके लिए खजाना ढूंढ निकालेगा। बट द डॉग, बीइंग अफ्रेड ऑफ द क्रूएल प्रेयर, वुड नाइदर ईट नॉर मूव। लेकिन उस कुत्ते ने उस क्रूर दंपत्ति से डरा होने के कारण न तो कुछ खाया न वो बिल्कुल हिला डुला। नाउ द फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस लेसन हैज़ बीन कंप्लीट। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो विद न्यू पार्ट ऑफ दिस लेसन। बाय। Tell me pretty lies, look me in the face.
tell me that you love me, even if it's fake.